अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है वीवर खैरियत है। अच्छा असा ये गड्डी की दियासे ते वाला इलाके च आए असा गड्डी खलेने आए बालें को वो बाल छोटे आए करन उन्हें को दसिया से कि असा गड्डी की दी है उन्हें क्या सासूँ देखसूँ वाला सा आ गए अपने इलाके के विच उन्हें को दिखलेने आए सरप्राइज है ठीक है ना। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है वीवर खैरियत। तू साडे ते बैठे वे यूट्यूब चैनल काशी खां। अच्छा असा पहला तो सरप्राइज है थोड़े वास्ते गड्डी कहना आसे पहले एक मोटरसाइकिल वेची से सेल की आई वल की आसे गड्डी थोड़ा जिहा लांग ते वंजना पौंदा ही ना थोड़ा परेशानी थी आई उदी वजह तो असा के चलो दोस्त आवे न थोड़ा जिहा सफ़र ज़्यादा होंदे चलो इंदो तो ईजी थी वैसी अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र है मेरे मालिक दा कादर करीम ज़ात ॾेवण वाली ते अल्लाह ताला ने दिते इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला हर मुसलमान को देवे उदे बाद चलो वल गड्डी घिन के आए अपने गाँव के घिन के आए बच्चे आ गए इन्होंने आके ऐसा को सैर करा मिठाई कवा मिठाई भी खाने तो सैर करा। हाँ भी तो को कितना सैर करा कितना वेंदे वे तुसा वाह जी वाह उते वेंदे दरिया चनाब देने साईं। अच्छा क्या करे सो दरिया चनाब दे के बिया किता वे सो हैं सैर करे सो। अच्छा खासो केड़ी केड़ी चीज दाल खासो या गोश्त खासो गोश्त आले। अच्छा ठीक है गोश्त खवे अंब खासो। अच्छा अंब भी खासन। अच्छा वीवर असा गड्डी कहने से मैं कि गड्डी तो कुछ चेक करवाऊँ अल्हम्दुलिल्लाह गड्डी ठीक है देखो कुछ चेक करो वीवर ये गड्डी है सही अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र है गड्डी न्यू है मसला कहीं नहीं अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक वाल देसी वाल पई किनको चेंज करे सो जिस टाइम वीवर ये गड्डी है। अच्छा इंदे चोण असां इथाई बाइक के 4 बंदे 3 बंदे ईजी थी के बाइक के वञ सकते हैं उत्ते। हाँ खुली गड्डी है बेहतरीन अल्हम्दुलिल्लाह एसी लग्या हुआ एसी कूलिंग भी अच्छी है हर चीज़ अच्छी है इहदे। अच्छा वीवर असां वेंदे पे हुण इन्हें को घिन के ए आदन के को रोटी खवाबो इन्हें को मैं हुण घिन के वेंदा पिया दरिया जनाब एक बायो आराम नाल बाऊ आराम परो ना बाऊ एक को मैं खुद भी लेसा वीवर दे बाए गन बस ये काफ़ी है नॉन काफ़ी ना गो 2 आदमी बाए भी चावणा असां ठीक है ना इन्हें को कितनी वेने दरिया चनाब दे ये खाना खावन में दे पन इन्हें को देखो दाल खावन गोश्त खावन और वादा तो की वेन गोश्त दा भी गोश्त खासो ठीक है इन्हें को वाल गोश्त कवेने दरिया चनाब दे ये धांसे नहीं सही दरिया दे वाल वीवर ये भाई आमण वाली वीडियो तो पकते नहीं गए चैनल को सब्सक्राइब कराए लाइक कराए अच्छे अच्छे कमेंट्स दिवाए ते घंटी का निशान लाजमी दबावने वे।